ऐसी ये दुनिया क्यों है? हीना बेटी, हीना मेरी बच्ची, डॉक्टर इसे रोने दीजिए। इसका रोना मैं देख नहीं सकता डॉक्टर। इसके आंसू ही इसके हर गम के बोझ को हल्का करेंगे मिर्जा साहब, वरना ये एक जिंदा लाश बनकर रह जाएगी। हीना बेटी, अल्लाह की मर्जी के आगे किसी का बस नहीं, और उसकी मसलिहत अपने बंदों के हक में हमेशा बेहतर होता है। लेकिन मेरे हक में तो कभी कुछ बेहतर नहीं हुआ अम्मी। इसमें जरूर उसकी कोई मसलिहत छुपी है, उसके राज वही जानता है बेटी। एक खुशी दी तो दूसरी छीन ली, इसमें क्या राज हो सकता है? बेटा वो है तो उसे लेने का भी हक है। बेटी आज नहीं तो कल हर किसी को उसी की तरफ तो जाना है। हाँ बेटी, मौत कोई हादसा नहीं बल्कि एक अटल हकीकत है। यहां तक कि जिस अजीम मोहतरम शख्सियत के लिए सारी कायनात बनाई गई, एक दिन उन्हें भी इस दुनिया से रुखसत होना पड़ा, तो फिर हमारी तुम्हारी और दूसरों की क्या हैसियत है बेटी? जो कुछ अल्लाह ने दिया है उस पर शुक्र करो, और जो उसने ले लिया है उस पर सब्र करो बेटी, सब्र करो। बाजी आपकी दवाइयाँ, अब मुझे इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। मेरा इलाज चल रहा है और बहुत कामयाबी से चल रहा है। क्या तुम किसी और डॉक्टर के पास गई थी? नहीं, वो खुद चलकर मेरे पास आया है। लेकिन मैं तो घर में ही रहती हूँ, मैंने उसे कभी नहीं देखा। ये देखने की नहीं, महसूस करने की चीज़ है। महसूस करने की चीज है? मैं कुछ समझी नहीं। अब मेरा नसीब ही मेरा डॉक्टर बन चुका है। मैं जो रंग देखना चाहती हूं वो सारे रंग मुझे दिखाएगा। एक बात कहूं सुल्ताना, अब जिंदगी जीने का बहुत मजा आ रहा है, और इससे ज्यादा मजे की बात क्या हो सकती है? हीना की एक बेटी मर गई और नवाब मिर्जा खून के आंसू रोया होगा। ये तो उसकी बर्बादी की शुरुआत है। सुल्ताना, मैं तुमसे बात कर रही हूं। लगता है मेरी खुशी से तुम खुश नहीं हो। नहीं नहीं बाजी, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं तो बस यही सोच रही थी कि क्या हाल हो रहा होगा रूबी का। आज के बाद कभी उस मनहूस का नाम मेरे सामने मत लेना। अब हमें उसकी कोई जरूरत नहीं है। हमारा कोई काम करने के लिए तैयार नहीं हो तो हमारे किसी काम के लायक नहीं रही। निकल जाओ इस घर से।
السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو. خوش رہنا بہت آسان ہوتا ہے، غموں کو جھیلنا بہت مشکل. پھر آپ اتنا آسان کام چھوڑ کر اتنی مشکلیں کیوں اٹھا رہی ہیں؟ عادت سی پڑ گئی ہے. اپنے غموں کو اپنے آپ سے دور کر کے دیکھیے، خوشی اپنے آپ قریب آ جائے گی. جی ہاں بالکل اس طرح. آپ کا خوش رہنا صرف آپ ہی کے لیے نہیں، اس بچی کی صحت کے لیے بھی بہت اچھا رہے گا. آپ انسان بھی بہت اچھے ہیں. یہ تو میں نہیں جانتا، لیکن ڈاکٹر کافی اچھا ہوں، اور یہ میں آپ ہی کی بدولت جان پایا ہوں. جی میں سمجھی نہیں. آپ ہی کی طرح ایک اور کیس تھا جہاں میں آپریٹ کر رہا تھا، پھر نہ میں اس بچے کو بچا پایا اور نہ اس ماں کو. بہت وقت گزر گیا ہے، لیکن ابھی بھی لگتا ہے جیسے کل ہی کی بات ہے. اس ناکام آپریشن نے مجھے اپنی ہی نظر میں ایک ناکام ڈاکٹر بنا دیا. لیکن اب تو یہ احساس آپ کو نہیں ہونا چاہیے. ہاں احساس تو مر گیا، لیکن میرے ہاتھ جو مر گئے وہ کبھی لوٹ کے تو نہیں آ سکتے. میں اس کیس میں صرف ڈاکٹر ہوتا تو شاید اپنے آپ کو کسی طرح کی تسلی دے دیتا، لیکن لیکن وہ عورت میری بیوی تھی اور وہ بچہ میری بیٹی. کیا کہا؟ سارا اسٹیشن چھان مارا اور شنو نہیں ملی، لیکن وہ تو اسی ٹرین سے آنے والی تھی. ذرا اچھی طرح اس کا حلیہ بتا کر سارے مسافروں سے پھر سے پوچھو. مجھے تو فکر ہونے لگ گئی، کہاں چلی گئی ہوگی. سنو ذرا پوچھ تاچھ کر کے پھر سے فون کرنا، ذرا اسے ڈھونڈ نکالو کسی طرح. اوہو کون نامعقول ہے، ذرا بھی صبر نہیں. ارے شنو ارے شنو میری تو جان ہی نکل گئی تھی. اب بھائی یہ بھی خوب رہی، سفر کی آفتیں جھیلی ہم نے اور جان آپ کی نکلی جاتی ہے بھابھی جان. کیا بتائیں بھابھی جان، یہ ٹرین کا سفر اف توبہ اللہ کی پناہ، ایسی بھیڑ ایسی بھیڑ. ریزرویشن کے ڈبے میں بیٹھے تھے لیکن لوگ وہاں بھی گھس آئے. اب بھائی ہم ڈرتے تو نہیں ہیں، لیکن غلط بات ہم سے برداشت نہیں ہوتی. لیکن یہ لوگ ہیں کہ ارے شنو تم اندر تو آؤ پہلے. تو چلیے نا بھابھی جان. بھائی جان بھائی جان اے کہاں ہیں آؤ. بھائی جان تمہارے دفتر گئے ہیں، میں انہیں اطلاع کرتی ہوں اور سبا کو بھی. اے وہ کہاں ہیں؟ وہ تمہیں لینے اپنے میاں کے ساتھ اسٹیشن گئی ہے. لو ہمیں تو کہیں نہیں دکھائی دی. اب اوہ توبہ اللہ بچائے ایسی بھیڑ سے بھابھی جان. اتنی بھیڑ تھی اسٹیشن پہ، ایسا لگ رہا تھا جیسے بھیڑ کا سیلاب امڑ کے پڑا ہو. لیکن ایک بات ہے بھابھی جان، اس بھیڑ کے عالم میں بھی ہینا اور اس کی بیٹی کا خیال بدستور ذہن میں رہا. بار بار یہی خیال آ رہا تھا کہ اس کی پیاری سی چھوٹی سی مسکان روح کو کتنی تسکین عطا کر رہی ہوگی، ہے نا؟ اے کہاں ہیں دونوں ماں بیٹی؟ اس وقت اسپتال میں ہیں. تم تھوڑا آرام کر لو، پھر تمہیں لے جاؤں گی اپنے ساتھ ان سے ملوانے. ہینا بھی تمہاری راہ دیکھ رہی ہے. ٹھیک ہے بھابھی جان. ارے ہاں بھابھی جان ہم تو بتانا ہی بھول گئے، یہ ناز ہیں. بڑی پیاری بچی ہے، لیکن پہلے تو تمہارے یہاں کبھی نہیں دیکھا اسے. بھابھی جان پڑوس میں رہا کرتی تھی ہمارے، کیا کہیں آج کل غریبی تو چھوت کی بیماری ہو گئی ہے.
गरीब के घर तो कोई फटकना भी गवारा नहीं करता। बिन माँ की बच्ची है बेचारी, बाप धोपी था, बड़े लाड प्यार से पाला था उसने, मगर बेचारा एक दिन एक्सीडेंट में वो भी मारा गया। अब इसका दुनिया में कोई नहीं है। गरीब है ना भाभी जान, बाप पैसे वाला होता तो 10 रिश्तेदार आकर खड़े हो जाते इसके साथ। सही बात है बेटी, इसे अपना ही घर समझो। अच्छा जाओ, ये सामान उस कमरे में रखा। भाभी जान, आपको बुरा तो नहीं लगा ना? क्या है कि आपकी इजाजत के बगैर हम उसे यहाँ ले आए? अरे नहीं शन्नो, अच्छा किया तुम इसे यहाँ ले आई, और देखना तुम्हारे भाईजान भी इस बात से बहुत खुश होंगे। अंकल बेटा बड़े परेशान लग रहे हो। बाती परेशानी की अंकल। बेटा हीना तो ठीक है ना? हाँ हीना तो ठीक है, अभी उससे बात की है मैंने। फिर परेशानी किस बात की? अकरम, अभी अभी पता चला है अकरम पागलखाने से फरार हो गया है, पर ये तब की बात है जब हीना का ऑपरेशन हो रहा था। पुलिस उसे ढूंढ तो रही है लेकिन वो पकड़ा नहीं गया। तब तो उसे पता चल गया होगा कि हीना अस्पताल में है और हीना को उससे खतरा है। अंकल इसी डर से मैंने कुछ इंतजाम तो कर दिया है। कैसा इंतजाम? हॉस्पिटल के आसपास पुलिस का बंदोबस्त करा दिया है। मेरी दरख्वास्त पे पुलिस ने अपने आदमियों का जाल बिछा दिया। समीर ये तुमने ठीक नहीं किया, बहुत गड़बड़ कर दी तुमने। अब पुलिस इस मामले में हीना से पूछताछ करेगी और जिस हालत में हीना है उसके लिए ठीक नहीं। अंकल पुलिस ऐसा कुछ भी नहीं करेगी, मामले की नजाकत को पुलिस अच्छी तरह से समझती है। हीना को पुलिस की मौजूदगी का एहसास भी नहीं होगा। पुलिस वहां सिविल वर्दी में होगी अंकल। जिस बात का डर आपको है ना, उसका एहसास मुझे भी है। मैं हीना को किसी भी खतरे में नहीं देख सकता। शुक्रिया बेटे, तुम्हारे इस जज्बे ने मेरी फिक्र कम कर दी और ये देखकर खुशी हुई कि तुम्हें हीना का इतना ख्याल है। जिस वक्त उसका ख्याल रखना था तब तो नहीं रख सका, अब तो बस अंकल मैं अपने गुनाह की तलाफी का कोई मौका गंवाना नहीं चाहता। चलता हूं। हीना की बेटी को अगवा कहीं अकरम ने तो नहीं किया? क्या हुआ बच्ची को, ऐसे क्यों रो रही है? देखिए ना, रोए जा रही है, चुप होने का नाम ही नहीं लेती। लाइए मुझे। क्या हुआ आपको, क्या हुआ? हाँ? What happened? What happened? अब ऐसे क्यों रो रही है? हाँ? क्यों रो रही है आप? देखा, दो ही दिन में मेरे साथ कितना खून मिल गई। लेकिन मैं तो माँ हूँ इसकी। जी हाँ, आप इसकी माँ है, लेकिन ये आपसे ज्यादा समझदार है। क्यों? ये जान चुकी है कि कल ये यहाँ से जा रही है, उसके बाद पता नहीं कब मिलेंगे, इसलिए मेरा कहा मान गई। हाँ? क्या? कल मुझे डिस्चार्ज किया जा रहा है? जी हाँ, कल आप यहाँ से जा रही हैं, सुना आपने? हमें भूल ना जाना। लीजिए। आपको मेरी बच्ची में अपनी बेटी नजर आती है ना? इसके जाने का दुख तो जरूर होगा। आप हंस क्यों रहे हैं? और क्या करूं,
आपने बात ही ऐसी कह दी। नहीं डॉक्टर साहब, बात ऐसी नहीं है। आप हंसकर अपने दुख को मत टालिए। ऐसा वो भी कहती थी मुझसे। आपकी बीवी? जी, नरगिस। वो भी आपकी तरह डॉक्टर थी? जी नहीं, एमए किया था उसने हिस्ट्री में। एक रात मैं उसके साथ बैठा था। अमिर, अब बस भी करो। क्या कर रहे हो? लाइए मुझे दीजिए, मैं खुद पी लूंगी। बिल्कुल नहीं, चुपचाप अपना मुंह खोलिए। मैं छोटी बच्ची थोड़ी ना हूं। भाई तुम मेरी होने वाली औलाद की मां तो हो ना, और मुझे सिर्फ तुम्हारा ही नहीं अपने होने वाली औलाद का ख्याल रखने में भी बहुत खुशी मिलती। खुशियां छिन गई तो? नरगिस, ना हमारी औलाद को कुछ होगा और ना ही तुम्हें। अगर मुझे कुछ हो गया तो? अरे ये क्या हो गया है तुम्हें? कैसी बातें कर रही हो तुम? भूल गई तुम ही कहा करती थी ना कि इंसान को हौसलों के सहारे जीना चाहिए। मैं नहीं भूली हूं। अगर तुम भूल गए तो? जिंदगी हौसलों के सहारे जीनी चाहिए, यादों के सहारे नहीं। जाने वाले तो चले जाते, पीछे छोड़ जाते हैं अपनी यादें। क्या बात है, आज इतने सालों बाद अपनी बहन के हाथ का खाना खा रहा हूँ, मजा आ गया। बहुत ही बढ़िया। तो भाईजान अब खीर खा कर देखिए। अरे लाओ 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 लाओ, यहाँ लाओ भाई। ये लीजिए भाईजान। लाजवाब। हाथ चूम लूं? लाजवाब, लाजवाब। नाज ने बनाई है। अच्छा जी, इतनी छोटी उम्र में इतना अच्छा खाना बनाती है? जी हमने ही सिखाई है। आए हाय, तो तुम जरा सबा को भी सिखा दो, इतना बदमजा खाना बनाती है। भैया सबा दिखाई नहीं दे रही। भाईजान तो सुबह सुबह ही हॉस्पिटल चली गई। कहने लगी हीना बाजी अकेली हैं। हमने कहा हम चले जाते हैं, तो कहने लगी आप बाद में आ जाइएगा। पता है भाभीजान, आज हमने हीना के लिए अपने हाथों से नाश्ता तैयार करके भेजा है। बहुत अच्छा किया तुमने, मगर शनो तुम खड़ी क्यों हो, हमारे साथ बैठो। नाज तुम भी आ जाओ ना। बेटा भाभी जान, भाई जान, हमने तो पाव फटते ही नाश्ता कर लिया था। अल्लाह जन्नत नसीब करे हमारी मरहूम अम्मा को। वही कहा करती थी, पाव फटते अपने सारे काम निपटा लिया करो, तो हमने निपटा लिए। भाई जान इंसान को इस अखबार की तरह होना चाहिए, सुबह हुई नहीं कि हाजिर हो गए तैयार होकर। मिर्ज़ा साहब, इसमें अस्पताल का नाम नहीं लिखा, हो सकता है वो किसी और बच्ची की बात कर रहे हो। डॉक्टर साहब अभी सोचने के लिए वक्त नहीं है, आप अभी मेरे साथ पुलिस स्टेशन चलिए। मिर्ज़ा साहब आप बात नहीं समझ रहे, अगर वो हीना की नहीं किसी और की बच्ची निकली तो आप जानते हैं अंजाम क्या होगा। बहुत सुन ली मैंने आपकी, लेकिन अब नहीं सुनूंगा। आप अभी और इसी वक्त मेरे साथ पुलिस स्टेशन चलिए। डॉक्टर साहब बच्ची किसी और की नहीं, वो मेरी हीना की बेटी है। मेरा दिल कहता है For more updates, subscribe to our channel. Click the show links and enjoy watching the videos.